खांसी की वजह से भाभी के साथ कितनी बड़ी घटना घट गई। भाभी देखिएगा, बहुत नमस्ते। मजा आने वाला है। नमस्ते। हट साला, नमस्ते सलाम बाद में करना, पहले काट दो भाभी को। बहुत फनी ये कमेडी लीजिए वीडियो भाभी जी है। कार्ड। रुको जरा। अबे साले साले तू भाभी को खांसी का वायरस फैला दी। साला चुपचाप यहाँ से निकल लो, ने बहुत भयंकर पिटाई होने वाली है। और अभी तो रुको, साला कौन हमारे बीबी को परेशान चैनल किया है रे? सब्सक्राइब लाइक कमेंट कीजिए। टोपी वाला। साला तुम मरो, यहीं हम जा रहे भाई के हैं। भी वायरस हो गया खांसी। ओ भाभी के तो लेके हवा हो गए।